नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका बिरजू इन्फोसिस में। मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने लैपटॉप में एसएसडी कार्ड कैसे फिट कर सकते हो। सबसे पहले आपको अपने जो भी लैपटॉप है उसका बैटरी रिमूव करना है। बैटरी रिमूव करने के बाद ही आपको कुछ भी डालना है, जैसे कीबोर्ड हुआ, एसएसडी कार्ड हुआ या कुछ भी अदर पार्ट्स हुए, तो आपको तभी फिट करने हैं। जैसे हमने इसके सारे स्क्रू खोल लिए। स्क्रू खोलने के बाद इसमें एसएसडी कार्ड जो लगाते हैं वो एकदम सिंपल ही है। उसके लिए हमने एसएसडी कार्ड फिट कर दिए। फिट करने के बाद हम इसका पीछे का कवर बंद कर देंगे। बंद करने के बाद इसको बैटरी लगा देंगे और बैटरी करके मैं आपको चालू करके बता दूंगा। लैपटॉप चालू हो जाएगा और एसएसडी कार्ड भी फिट हो गई है। आपको बैटरी सिर्फ तभी लगानी है जब आपका काम पूरा हो जाए। दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नई यूनिक वीडियो के साथ में। थैंक यू।